कैंडी? आखिर तुम हमेशा सोते क्यों हो? मैं सो नहीं रहा था, मैं तो पेस्ट्रीज खा रहा था। ओ, मेरी पेस्ट्रीज कहाँ चली गई? वहाँ देखो, शायद बूढ़ो जानता है कि वो कहाँ है। अरे नहीं बूढ़ो, रुको, मैं तुम्हें अभी सबक सिखाता हूँ। रुको गोभी, तुम क्या कर रहे हो? वो भी तो हमारा दोस्त है ना गोभी। हाँ हाँ, मैं जानता हूँ कि वो अभी बहुत छोटा है, लेकिन वो हमारा दोस्त कैसे है? क्यों नहीं, दोस्त तो एक दूसरे का ध्यान रखते हैं, लेकिन ये तो इतना छोटा है कि अपनी देखभाल भी खुद नहीं कर सकता है। क्या कह रहे हो गोभी, वो एक दिन हमारी देखभाल जरूर करेगा, देख लेना। वो हमारे लिए सिर्फ मुसीबतें ही खड़ी करेगा। गोभी जाकर बॉल ले आओ। मैंने हर जगह बॉल ढूंढी, हर जगह, लेकिन वो कहीं नहीं दिखाई दी। लेकिन तुमने इतने जोर से शॉट क्यों मारा पीट? जाओ अब तुम ढूंढो। हाँ, तुम जाकर बॉल ढूंढो। क्या तुमने उन झाड़ियों के पीछे बॉल ढूंढा था? हाँ हाँ हाँ, हर जगह ढूंढ लिया मैंने। फिर तो तुम्हें वो मिल जानी चाहिए थी। हाँ, अगर ढूंढते तो जरूर मिल जाती। तुम मेरी बात क्यों नहीं मान रहे हो? मुझे वो बॉल कहीं भी नजर नहीं आई। नहीं मिली क्योंकि तुमने ठीक से ढूंढा ही नहीं। पीट सही कहता है, आखिर तुम मेहनत करने से इतना डरते क्यों हो? अच्छा, तुमने उस पेड़ के पीछे देखा या नहीं? नहीं, झूठ बोल रहा है। गोभी, अगर तुम बॉल ढूंढ कर नहीं लाओगे तो हम तुम्हारे साथ नहीं खेलेंगे। अब जाओ, जाकर बॉल ले आओ। लेकिन मैं देख चुका हूँ। ओ गोभी, कहाँ ना जाकर ढूंढो। बात भी नहीं मान रहा है, अब मेरे साथ कोई खेल भी नहीं रहा है। ओ वायु, आओ ना, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है। हाँ, अरे तुम्हें कहाँ मिल गई? थैंक यू बूढ़ो, अब वो सब मेरे साथ खेलेंगे। वायु, तुम यहाँ कब आ गए? हेलो गोभी, मैं तो तभी आया था जब तुमने मुझे बुलाया था, लेकिन सबने कहा कि मैं चुप रहूं और देखूं कि तुम क्या कर रहे हो। एक बात जानते हो वायु, उस दिन क्या हुआ था कि? अच्छा, तुमने भी सही किया सैंडी, जंगल के राजा को पहले ऐसा ही लगा था, लेकिन बाद में उसे भी यकीन हो गया। जंगल के राजा ने नहीं माना? तुम्हारा मतलब शेर ने? हाँ, शेर ने। अच्छा, उसने क्या नहीं माना था? उसे चूहे की बात पर पहले यकीन नहीं हुआ। सच में? ये बताओ ना कि चूहे ने उसे क्या कहा था? वही कहा था जो सैंडी ने गोभी से कहा था। ओ वायु प्लीज, हमें पूरी कहानी तुम शुरू से सुनाओ ना। हाँ वायु प्लीज। ठीक है, मैं सुनाता हूँ। एक दिन शेर जंगल में एक पेड़ के नीचे आराम से सो रहा था। Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Jack fell down. And broke his crown. Jack and Jill went up the hill to fetch.
fetch a pail of water. Jip fell down and broke his crown. And Jill come tumbling after. Thank you very much. Once more. Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Jack fell down. Thank you very much. Oh, Raja ji, jungle ke Maharaja Sher Singh, please mujhe maaf kar dijiye. Main aapse kuch kehna chahta hoon. Thank you, aapne mujhe bolne ka mauka diya. Meri baat suniye Maharaj. मेरा मतलब है कि जंगल के महाराज, मुझे माफ कर दीजिए, आपका यह एहसान मैं जिंदगी भर नहीं भूलूंगा। मैं वादा करता हूँ, हाँ, मैं वादा करता हूँ, मैं एक दिन आपका बदला चुका दूंगा। मैं वादा करता हूँ, मैं आपका एहसान चुका दूंगा। सच कहता हूँ। आप क्या सोच रहे हैं? मैं झूठ नहीं बोलता। तुम और मेरी मदद करोगे? क्या बात है? हो, क्या मजाक है ये? कोई बात नहीं, मैं आज तुम्हें नहीं मारूंगा क्योंकि तुमने मुझे खुश कर दिया। लेकिन आइंदा तुम मुझे परेशान मत करना। जाओ, तुम जा सकते हो। इस घटना के कुछ दिन बाद ही एक शिकारी ने शेर को अपने जाल में फंसा लिया। जी, आपको क्या हो गया? आपकी यह हालत किसने की? एक शिकारी ने फंसाया है। उसने मुझे यहाँ बांध दिया है और मुझे ले जाने के लिए अपने साथियों को बुलाने गया है। वो नहीं, अब मेरी जान नहीं बच पाएगी। ओह, आप चिंता क्यों करते हैं महाराज? अगर मैंने आपकी मदद नहीं की तो फिर मेरे रहने का क्या फायदा? अब मैं आजाद हो गया। हाँ, आजाद हो गए दोस्त, मेरा मतलब महाराज। तुम तो एक सच्चे दोस्त हो। माफ करना, मैंने उस दिन तुम्हारा मजाक उड़ाया था। तुमने आज मेरी जो मदद की है उसे मैं जिंदगी भर नहीं भूल सकता। शुक्रिया दोस्त, तुमने मेरी जान बचा ली। जी, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया महाराज, मेरा मतलब है मेरे दोस्त। Dim dana dim dana dim dana dana na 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 dim dana dim dana dim तो समझ गए, किसी दोस्त को उसके कद या उसके ताकत से मत देखो क्योंकि तुम्हारा नन्ना दोस्त भी कभी तुम्हारे काम आ सकता है। वाह, ये कहानी तो बहुत अच्छी है वायु। हाँ, मैं भी समझ गया, मैंने बूढ़ों का मजाक उड़ाकर बहुत बड़ी गलती की। सैंडी ने सही कहा था। माफ करना सैंडी, मैं तुमसे माफी चाहता हूँ मेरे दोस्त बूढ़ो। ओ वायु, हम सबको ये कहानी बहुत बहुत पसंद आई वायु। थैंक यू वायु। अच्छा दोस्तों, अब मैं जा रहा हूँ, लेकिन हम बहुत जल्दी फिर मिलेंगे। बाय बाय वायु। बाय बाय दोस्तों।